द न्यूज रडार में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मुनीश सूद। मंडी में आई सदी की भीषण त्रासदी के आज 18 दिन पूरे हो चुके हैं। इस दौरान सरकार और प्रशासन बेहतरीन कार्य करते देखे गए हैं और इन सब के पीछे कुछ विशेष लोग भी रहे हैं जिनका योगदान बिल्कुल भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। ऐसे ही हमारे जिला उपायुक्त हैं अपूर्व देवगन और इनकी टीम, जिन्होंने इस दौरान सराहनीय कार्य किया है और एक ऐसा कार्य किया है जिसे आज पूरा हिमाचल प्रदेश ही नहीं पूरा देश देख रहा है। इनके कार्यकुशलता, इनकी कर्मठता, इनका दिन रात जो इन्होंने लोगों के लिए समर्पित किया है, उसे आज सारा प्रदेश जानता है। 18 दिन के बाद स्थितियां क्या है, मैं आज अपने दर्शकों से ये अनुरोध करना चाहूंगा कि इस एपिसोड को, इस हमारे इंटरव्यू को आप ध्यान से सुनिए, क्योंकि लगातार क्वेरीज आ रही हैं। जिला उपायुक्त से भी पूछा जा रहा है, हमसे भी लोग पूछते हैं, एक दूसरे से भी बात होती है कि आपदा के बाद काफी इन 18 दिनों में सबके प्रयासों से वहां जो राहत और बचाव कार्यों में काफी सामान वहां पहुंचा है। फ्लड विक्टिम्स की काफी ज्यादा मदद की गई है। हालांकि ये कार्य भी निरंतर जारी रहेंगे, लेकिन अब इतने दिनों के बाद स्थितियां सामान्य तो नहीं हुई हैं, लेकिन काफी हद तक नियंत्रण में है। तो अब 18 दिनों की स्थिति के बाद आगे वहां फ्लड विक्टिम्स को क्या जरूरत है, क्या हमें करना चाहिए, इसलिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मंडी डीसी जिला उपायुक्त अपूर्व देवगन जी। इनसे हम जानते हैं कि अब स्थिति कैसी है, पहले से क्या फर्क है और आगे क्या करना है। सर, स्वागत है आपका द न्यूज रडार में। थैंक सर, सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहूंगा कि जो कार्य आपने किया है, जो जिस तरह से आपने सारी सिचुएशन को संभाला है, शायद बिरले ही कोई इस तरह के ऑफिसर्स होते हैं, हमने भी देखे हैं अपनी लाइफ टाइम में, जो 24/7 हमने देखा, आपको वीडियोस में देखा, सोशल मीडिया में देखा। वैसे भी हम जहाँ भी आप थे, आप पे ऊपर सबकी नजर रही और आपने जो काम किया है वो सराहनीय है, उसका कोई मुकाबला नहीं है। अब जो स्थिति है वो, जैसे मैंने कहा कि सामान्य तो नहीं हो सकती इतनी आसानी से, किसी हद तक नियंत्रण में है। तो आप क्या कहते हैं कि अब आगे क्या हो रहा है, कैसे चल रहा है, आगे क्या स्थितियां बनेगी, अब किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, आप लोगों से क्या अपेक्षा करते हैं, किस तरह से चीज़ें चलेंगी? यू। 30 तारीख की रात, और बल्कि 29 और 30 दिन की 2 तारीखों की भी अगर बात करें हम, तो ऑरेंज और रेड अलर्ट्स मंडी ज़िले में थे। जी। और इस समय भी पैनी नज़र रखी जा रही थी पूरे ज़िले में। जी। और स्टेट हेडक्वार्टर से भी मॉनिटरिंग हो रही थी। 30 तारीख को स्थिति रात को ज़्यादा गंभीर हुई और 1 तारीख को सुबह तक ये वाक़या चलता रहा, जी। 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 जिसमें ज़िले के विभिन्न क्षेत्रों में इस प्रकार के लॉसेस हुए, डैमेजेस हुए। जी। अ, तब हमारा सबसे सर्वप्रथम रिस्पॉन्स यही था कि आंकलन करते हुए कि किस सब डिवीज़न में, किस तहसील में, किस एरिया में ज़्यादा डैमेजेस हुए हैं या किस प्रकार की रिपोर्ट है, उस प्रकार से हमें रिस्पॉन्ड करना होता है। जी। करसोग, धर्मपुर, गोहर, थुनाग, बाली चौकी, ये सारे सब डिवीज़न से डैमेजेस के रिपोर्ट्स आ रहे थे। सदर में भी स्थिति थोड़ी यहाँ पे पंडोह मंडी क्षेत्र में भी अ, ऐसी थी कि जिसको निरंतर मॉनिटर करना पड़ रहा था, क्योंकि बरसात बहुत हुई थी। यहाँ पे पंडोह मंडी की अगर बात करें, तो 1 तारीख की के दिन अकेले 223 mm बारिश इस हो गई। क्षेत्र में हुई हुई है। थी जी। तो बहुत, पानी के स्तर भी बहुत हाई थे, तो यहाँ भी रात भर निरंतर प्रयास रहे। हमें रात को ही पता चल गया था कि थुनाग से हमारा संपर्क कट गया है। मुझे लगता है लास्ट मैसेज जो मुझे थुनाग से अपडेट करते हुए आया था वो रात को 12 बजे था। 12 बजे। जी। ठीक उसके है। बाद संपर्क कट गया था। और करसोग इत्यादि जो स्थान थे जहाँ पे भी भारी बारिश हो रही थी, वहाँ से निरंतर हमें रिपोर्ट्स भी आ रही थी और मॉनिटर भी कर रहे थे, और हमें स्थिति का जायज़ा था कि कहाँ पे क्या स्थिति है और कैसे रिस्पॉन्ड करना है। थुनाग में तो तभी रात भर जब मंडी के लोकल एफर्ट्स और सारे जो टीम, सारे विभाग, संबंधित अधिकारी फील्ड में थे, प्रशासन के लाइन डिपार्टमेंट्स के, और अपना कार्य कर रहे थे। उसके साथ उसके बाद ही सुबह ये हमने असेसमेंट कर ली थी दैट थुनाग है जगह जहाँ पे हमें प्रोसीड करना है। सुबह 5-6 बजे के लगभग मैं और एसपी मंडी, हम पीडब्ल्यूडी के रिसोर्सेज के साथ, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ के साथ हम उस तरफ रवाना हो गए थे। जी। तब एक इमरजेंसी स्थिति थी कि कुछ पता नहीं नुकसान कितना है। तब एक ऐसी स्थिति थी कि वो इलाका ही कट ऑफ हो गया था, और हमें अकॉर्डिंगली इमरजेंसी रिस्पॉन्स सरकार को, प्रशासन को करना था, जो सब ने मिलके बहुत अच्छे से किया।
उसके बाद जैसे जैसे कनेक्टिविटी ठीक होते गई तब हम कह सकते हैं कि स्थिति नियंत्रण में आई। और उसके बाद अब वर्तमान में स्थिति ऐसी है कि रिलीफ रिहैबिलिटेशन एफर्ट्स कंटिन्यूसली चलने हैं, और इसमें हमारे शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म गोल्स हैं। अ, बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि लॉन्ग टर्म गोल्स ऐसे हैं जिसमें काफ़ी समय लगेगा, बिल्कुल। परंतु हम अभी शॉर्ट टर्म गोल्स और मिड टर्म गोल्स पे फोकस करते हुए चल रहे हैं। देखिए, ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन का पता कब चला था आपको कि इतनी बड़ी है ये? ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन का हमें 1 तारीख की सुबह जब हम वहाँ पे जा रहे थे और जैसे जैसे संपर्क साधना शुरू किया, क्योंकि हम फिर उसके बाद वीसैट फ़ोन से भी वहाँ पे टीम से बात करना शुरू हमने कर दी थी। और फर्स्ट डे को ही बगसैट तक कनेक्टिविटी खुल गई थी, तो वहाँ से हमें एक्सटेंट पता चलने लगा पहले दिन, क्योंकि बगसैट के पास शरण गांव है जहाँ से डैमेजेस रिपोर्ट हुए, जो उसके हम्म। आसपास का इलाका है, वो तभी पता चल गया था कुछ घंटों के भीतर। करसोग धर्मपुर इलाकों का अन्य तरीक़ों से पता चल गया था, बिकॉज़ आवर टीम्स आर ऑन द फील्ड। और आगे वाले इलाकों का जैसे-जैसे लोगों से संपर्क हम साधते गए, कुछ ऑन फुट चले हुए थे, तो जैसे-जैसे हमें कम्युनिकेशन वीसैट से मिलती गई और उनसे संपर्क साधते गए, तो ऑन द फर्स्ट डे इटसेल्फ द सिचुएशन वाज़ प्रीटी क्लियर। देखिए, वो जो पहले 10 दिन रहे, वो तो आपके बहुत हेक्टिक रहे। हम जान सकते हैं कि अब 24/7 यू वर ऑन जॉब। यहाँ तक कि आपको सोने का भी वक़्त नहीं था, आई नो दैट। आप तो कितने दिन तो आप कह खुद ही आपसे एक दिन मेरी चर्चा हुई थी कि आप नहा भी नहीं पा रहे हैं। तो ये कि वो आपका बहुत ज़्यादा योगदान रहा इसमें कि किस तरह से आपने सारी सिचुएशन को हैंडल किया। लेकिन अब सर, अब जो स्थिति है, देखिए 18 दिन हो चुके हैं। अ, 2 तरह की बातें हो रही हैं। एक तो जो बाढ़ पीड़ित हैं, वो सिराज में हम केंद्रित हो गए हैं कि वहाँ सबसे ज़्यादा है। लेकिन जो बात आ रही है वो कह रहे हैं जी धर्मपुर में भी नुकसान है, करसोग में भी नुकसान है, पंडोह वाले एरियाज़ में भी नुकसान है, कि उन्हें लगता है कि सारा के सारा फ़ोकस जो है सिर्फ़ एक जगह है। हालाँकि वो लोगों को दिखता है, लेकिन आप तो जिलाधिकारी हैं, आपका फ़ोकस तो मुझे लगता है सब जगह ही होगा। लेकिन हाँ, शायद सोशल मीडिया टेंशन जो है वो सिर्फ़ सिराज पे फ़ोकस्ड है, और नेचुरली वहाँ नुकसान भी बहुत ज़्यादा हुआ है, जो अभी इतने आसानी से पूरा होगा भी नहीं, उसे वर्षों लग सकते हैं। बिल्कुल सही बात है, और मेरा ध्यान तो सारी जगह आई। मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा क्षेत्र है जो जहाँ पे मैं अपनी मेरी टीम तो लगी हुई है, हुँ, बट मुझे नहीं लगता कोई ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे मैं ना गया हुँ, हूँ। पर हर एक इंसिडेंट की और किस तरीके का रिस्पांस चाहिए, हर इंसिडेंट्स की एक ग्रेविटी होती है। हुँ, शुरू शुरू वाले समय में हमें पता है, जैसे मैंने आपको बताया और आपको भी पता है, कि वो क्षेत्र, थुनाग वाला क्षेत्र, हुँ, सब डिवीज़न कट ऑफ हो गया था। कट ऑफ हो गए थे, जब कट बिल्कुल। ऑफ हो गया था तो आप समझ सकते हैं कि सारी आबादी ही एक तरीके